एक बार की बात है, एक तोता था जो बहुत चालाक और बातूनी था। वह एक बूढ़े साधु के साथ जंगल में रहता था। साधु उसे रोज अच्छे शब्द सिखाते थे। एक दिन कुछ चोर आए और साधु की कुटिया लूट ली। जब वे दोबारा लौटे, तोते ने जोर से चिल्लाया, चोर चोर भागो। गांव के लोग आवाज सुनकर आ गए और चोरों को पकड़ लिया। सबने तोते की बहादुरी की तारीफ की। उस दिन से वह तोता गांव का हीरो बन गया। सब बच्चे उसे देखने आते और उससे बातें करते। तोता भी खुश होकर गाता रहता।